दोस्तों, अगर आपके फ़ोन पर भी अचानक तेज सायरन के साथ अलर्ट का मैसेज आया है तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये कोई हैकिंग, वायरस या तकनीकी गड़बड़ी नहीं है। ये भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया एक आधिकारिक आपदा चेतावनी अलर्ट सिस्टम है, जिसका मकसद लोगों तक मौसम और आपदा की जानकारी समय रहते पहुंचाना है। इस अलर्ट के जरिए तेज आंधी, भारी बारिश, बिजली गिरने और ओलावृष्टि या अन्य खतरनाक मौसम की चेतावनी सीधे आपके मोबाइल पर भेजी जाती है। सरकार ये व्यवस्था इसलिए शुरू की है ताकि किसी भी प्राकृतिक आपदा से पहले लोग सतर्क हो सके और अपनी सुरक्षा सुनिश्चित कर सके। इसलिए अगर आपके पास फोन पर ऐसा अलर्ट आए तो घबराइएगा बिल्कुल भी नहीं, बल्कि उसे ध्यान से पढ़ें और मौसम विभाग की सलाह का पालन करें।